Hello, my dear friends. So, hope you all guys are fit and fine. So, let me know whether AV is fine. Kya AV fine hai? Yeah, great. So, very, very good evening. Aap sab logo ka bahut bahut swagat hai. And we are going through a very important series, just like you know. We are going through annual current affairs series. Okay, yeah, fine. So, thanks for your info. My dear friends, as promised to you guys, we are going to cover complete in great detail with the main answer writing program, MCQs, so that it is going to be highly beneficial for your prelims and main examination. See, content will be up the level of UPSC. So, कई बार ऐसा हो सकता है कि आपको लगे कि चीजें डिटेल में हो रही है लेकिन शॉर्टकट नहीं है. सो nowadays पैटर्न क्या है? Nowadays पैटर्न ये है आपका. ओके प्रकाश, थैंक्स फॉर इन्फो. पैटर्न क्या है आपका? पैटर्न ये है कि आप डिटेल में प्रिपेयर करो. तो आज हम रीजेनरेटिव एग्रीकल्चर और स्टबल बर्निंग के बारे में, व्हाई अगेन दे आर इन न्यूज, वी आर गोइंग टू लर्न. सो माय डियर फ्रेंड्स, 6L प्रोग्राम, आज हम इसमें लेट्स राइट और लेट्स प्रैक्टिस ये दोनों करेंगे. इन द प्रोसेस वी विल गो थ्रू लेट्स मेमोराइज, रिकैप ये मैं बीच में करा दूंगा, और लेट्स रिवाइज. लेट मी नो, इन द प्रीवियस सेशन कुछ क्वेश्चन रिवाइज करते हैं हम. In the previous session, we have covered, we have discussed, welcome Nilesh, how are you? We have discussed about green hydrogen, about blue hydrogen, about gray hydrogen, about brown hydrogen. Very, very good evening. So, aap mujhe bataoge, when options are green, blue, gray, brown hydrogen, when सोलर एनर्जी और विंड एनर्जी इज यूज्ड फॉर इलेक्ट्रोलिसिस ऑफ वाटर एंड ऑक्सीजन बाय प्रोडक्ट इज रिलीज इन द एटमॉस्फेयर, हाइड्रोजन इज यूज्ड एज अ फ्यूल. दिस हाइड्रोजन वेयर सोलर और विंड एनर्जी इज यूज्ड फॉर इलेक्ट्रोलिसिस इज कॉल्ड ए ग्रीन हाइड्रोजन, बी ब्लू हाइड्रोजन, सी ग्रे हाइड्रोजन, डी ब्राउन हाइड्रोजन. ठीक, तो आपको इसके बारे में हमें इन्फॉर्म करना है. ओके गाइस, सो वी हैव डिस्कस, इट इज अबाउट ग्रीन हाइड्रोजन व्हेन एनर्जी फ्रॉम रिन्यूएबल्स सोलर और विंड इज यूज्ड फॉर इलेक्ट्रोलिसिस. ओके, व्हेन एनर्जी फ्रॉम फॉसिल फ्यूल इज यूज्ड देन इट इज टर्म्ड एज व्हाट, आपको उसके बारे में पता लगाना है कि फिर इसे आप क्या बोलोगे. ओके, सो एज टोल्ड यू गाइस कि आप मेरे वेबसाइट पर जाओगे, यहाँ टेलीग्राम चैनल का लिंक है, आपको क्लास की पीडीएफ सेशन के बाद यहाँ पे आपके लिए अवेलेबल होंगी. ओके, वेलकम यू ऑल गाइस. आप लोग लाइव सेशन अटेंड कम कर रहे हो, लाइव सेशन आने का लॉजिक ही है टू मेक सेशन मोर एंड मोर इंटरैक्टिव फॉर योर पर्सनल मेंटरशिप. आई एम ऑलवेज अवेलेबल, ये आपको मालूम है. So, are you ready for the awesome session? Yes, no. जल्दी से मुझे एक big thumbs up देकर बताओ. You guys are ready for the awesome session. Fine. Have a look. So, today's topic is, what is regenerative agriculture? ध्यान सुनेंगे. What is regenerative agriculture? Why it is very much in use? The agriculture in which phases of green revolution are followed. Say for example, use of high yielding variety of seeds, okay, more and more chemical fertilizers, insecticide, pesticide. So it is regenerative or it is degenerative, is pe baat karenge. What are the principles and why we are in urgent need of regenerative agriculture, why it is highly required. Again, stubble burning is very much in use. Every year during the winters,
During the winters, we are talking about the stubble burning of Punjab, Haryana, Uttarakhand, dash, and so on. So, what is stubble burning? What are the main causes? What is the effect on human ecosystem, man-made ecosystem, techno-ecosystem, on human beings, on livestock, on overall ecosystem? Iske kya effect hai? We are going to discuss, and then we'll come on MCQs. Before coming on, so MCQs will be the last part of the segment. Hum last mein kya karenge? Last mein MCQs karenge. Fine. So we are going to discuss about the topic regenerative agriculture. जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग बताया कि इन द मेन आंसर राइटिंग प्रोग्राम मैं आपको क्वेश्चन दूंगा और इस क्वेश्चन को आज ही डिस्कस करेंगे, आज ही करेंगे डिस्कस. हैव लुक ऑन स्क्रीन. फार्मर्स इन मध्य प्रदेश फॉलो रीजेनरेटिव एग्रीकल्चर, डिस्कस इट्स प्रिंसिपल्स, मेथड्स, इफेक्ट्स. व्हाट आर द इंडियन एफर्ट्स टू प्रमोट रीजेनरेटिव एग्रीकल्चर? मैं टॉपिक को डिटेल में कराऊंगा. फाइन. सो आई विल डिस्कस द टॉपिक इन ग्रेट डिटेल. मैं साइड हो जा रहा हूं, आप स्क्रीन पर देखो. वेलकम. ठीक, आपको लेकिन आंसर कॉम्पैक्ट लिखना है. मैं साइड हो जा रहा हूं, बिल्कुल आपको आंसर कॉम्पैक्ट लिखना है इन 200 वर्ड्स. क्लियर है? सो फार्मर्स इन एमपी फॉलोज रीजेनरेटिव एग्रीकल्चर, इसके प्रिंसिपल क्या है, मेथड क्या है, इफेक्ट क्या है, और इंडियन एफर्ट्स क्या है आपको, सो दैट वी कैन प्रमोट दिस, वी कैन प्रमोट रीजेनरेटिव एग्रीकल्चर. फाइन. चलिए आगे और समझते हैं. व्हाट इज स्टबल बर्निंग? ठीक, डिस्कस इट्स कॉजेस, इफेक्ट्स एंड गवर्नमेंट इनिशिएटिव्स टू टैकल इट. दिल्ली गवर्नमेंट ने क्या स्टेप्स लिए, सेंट्रल गवर्नमेंट ने क्या स्टेप्स लिए, है ना, आपके अपने क्या सुझाव हैं, आप अपने सजेशंस को भी इसमें मेंशन कर सकते हो. क्लियर गाइस? फाइन. सो इन दोनों क्वेश्चंस के आंसर आज के सेशन में आपको मिलने वाला है टॉपिक वाइज, और लास्ट में करेंगे एमसीक्यूज हम लोग. हैव लुक ऑन स्क्रीन नाउ, बी अल्ट्रा अटेंटिव. सी, आप में से बहुत से लोग रिकॉर्डिंग्स देख रहे हैं, है ना. सो ऑलवेज यू ट्राई टू अटेंड मोर एंड मोर लाइव सेशन, क्योंकि लाइव क्लासेस में आप लोगों के सुझाव पे ही आ रहा हूं, है ना. सो जो ही अनुराधा, निलेश, प्रकाश, ओके. चलिए गाइस, सो द बैकग्राउंड पे आते हैं, क्यों इसकी बात हो रही है. याद करिए 60s का दौर. सो इंडिया वाज ऑन द ब्रिंक ऑफ स्टारवेशन. शास्त्री जी का नारा जय जवान जय किसान कल मैंने डिस्कस किया था, याद है आपको. और फिर हमारा नॉर्मन बोरलॉग का ग्रीन रिवॉल्यूशन के कंसेप्ट, मेक्सिकन ड्वार्फ वैरायटी, स्वामीनाथन साहब फादर ऑफ ग्रीन रिवॉल्यूशन कंसेप्ट लेकर आए, याद आ रहा है. फाइन. सो द ग्रीन रिवॉल्यूशन ऑफ 1960s पुल्ड इंडिया फ्रॉम द ब्रिंक ऑफ स्टारवेशन. कई बार कोई चीज जब आप कर रहे होते हो या उस दौर से आप गुजर रहे होते हो तो आपको इसका इल्म, आइडिया नहीं होता कि आने वाले समय में इसके क्या एडवर्स इफेक्ट होंगे. इन दिस सीरीज वी हैव डिस्कस अबाउट द डायनेमिक ग्राउंड वाटर असेसमेंट रिपोर्ट 2022, याद आ रहा है, हमने इस पे डिस्कशन किया हुआ है. ठीक, इन लेक्चर 2 L2 में किया डिस्कस. ओके, क्या डिस्कस किया हमने, कि इंडिया इज द बिगेस्ट एक्सट्रैक्टर ऑफ द ग्राउंड वाटर. ऑलमोस्ट 1/4 ऑफ ग्राउंड वाटर वी आर एक्सप्लॉइटिंग, एंड आउट ऑफ दिस 1/4 ऑफ ग्राउंड वाटर अ ह्यूज चंक, अ मेजर चंक गोस टू, मैंने आपसे क्वेश्चन भी दिया था कि फॉर इरिगेशन, फॉर इंडस्ट्रियल यूज, फॉर डोमेस्टिक पर्पजेस, and we have made a comparison of the world, of the America, of the Europe. हमने इसका proper आपस में comparison भी किया था, याद आ रहा है. So have a look on the screen. From the brink of starvation, but green revolution also made India biggest extractor of groundwater. क्योंकि
ग्रीन रिवोल्यूशन में जो हाई यील्डिंग वैरायटी के सीड्स हम यूज करते हैं, देयर टॉलरेंस टू एडवर्स कंडीशन, ड्राउट, इंसेक्ट्स, पेस्ट, पैथोजन इज वेरी लो. सो दे रिक्वायर ह्यूज अमाउंट ऑफ केमिकल फर्टिलाइजर्स, इंसेक्टिसाइड्स, पेस्टिसाइड्स एंड मैसिव वाटर इज रिक्वायर्ड फॉर देयर ग्रोथ. ये आपको चाहिए. क्या हम इतनी बात समझ पा रहे हैं? ठीक. सो हैव अ लुक ऑन स्क्रीन. ये आपको दिख रहा है पैडी कल्टीवेशन. पैडी इज द खरीफ क्रॉप. इन एनसीईआरटी सीरीज अगेन ऑन दिस चैनल हमने एग्रीकल्चर लेक्चर पार्ट टू में क्लास 8 एनसीईआरटी में कंडीशंस आपको बताई हैं. अकॉर्डिंग टू यूएन वर्ल्ड वाटर डेवलपमेंट रिपोर्ट 2022, इंडिया एक्सट्रैक्ट्स मोर देन क्वार्टर ऑफ द वर्ल्ड ग्राउंड वाटर एंड 90% ऑफ दिस इज यूज्ड फॉर एग्रीकल्चर. देख सकते हो आप 90% ऑफ दिस इज यूज्ड फॉर एग्रीकल्चर. मैसिव है आपके लिए. फाइन. करेंटली देयर इज सीवियर एंड वाइड स्प्रेड डेफिशिएंसी ऑफ ऑर्गेनिक कार्बन. एक टेबल में दूंगा कि इंडिया के सॉयल में व्हाट इज द स्टेटस ऑफ द न्यूट्रिएंट्स, व्हाट अबाउट द ऑर्गेनिक कार्बन एंड सो ऑन एंड माइक्रो न्यूट्रिएंट्स. कल वाली क्लास मैंने आपको ट्रिक दिया था हाउ टू मेमोराइज ग्रीन कार्बन, हाउ टू मेमोराइज माइक्रो न्यूट्रिएंट्स, हाउ टू मेमोराइज मैक्रो न्यूट्रिएंट्स आपसे बताया था. इफ एग्रीकल्चर इज टू कंटिन्यू टू फीड द कंट्रीज अंडर नरिश पॉपुलेशन 224.5 मिलियन, अकॉर्डिंग टू यूएन स्टेट ऑफ फूड सिक्योरिटी एंड न्यूट्रिशन इन द वर्ल्ड 2022, ऑलवेज जब आप कोई फैक्ट और इन्फो दोगे, सो व्हेन यू विल मेंशन द नेम ऑफ द रिपोर्ट, इट विल मेक योर आंसर मोर इफेक्टिव. आपके आंसर को ज्यादा इफेक्टिव ये बनाएगा. एंड ड्राइव्स इट्स इकोनॉमी, इट नीड्स टू वर्क इन हार्मनी विथ नेचर. कीवर्ड इज ऑलवेज फार्मिंग अलोंग विथ अकॉर्डेंस विथ हार्मनी विथ नेचर इज हाईली प्रिफर्ड. चाहे वो ऑर्गेनिक फार्मिंग हो, चाहे वो सुभाष पालेकर की जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग हो, ऑलवेज सच टाइप ऑफ फार्मिंग इज हाईली प्रिफर्ड, हाईली सजेस्टेड, नॉट अगेंस्ट नेचर. बात करेंगे बिल्कुल एक एक कंसेप्ट आपका बेसिक्स के साथ हम क्लियर करेंगे ताकि आप सीधे एग्जाम में क्वेश्चन कर पाओ. हैव अ लुक ऑन स्क्रीन. अगर हम देखें तो इंडियन सॉयल आर डेफिशिएंट इन ऑर्गेनिक कार्बन, नाइट्रोजन, फॉस्फोरस, पोटेशियम मैसिवली. तो एनपीके फर्टिलाइजर्स आर हाईली सजेस्टेड. बोरॉन, ओके. सो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स दे आर आल्सो डेफिशिएंट. इसीलिए हमारी गवर्नमेंट ने इन ऑर्डर टू मेक आवर फार्मर्स मोर अवेयर क्या लाया, सॉयल हेल्थ कार्ड स्कीम लाया. क्लियर गाइस? देखिए आप फार्मर्स एक्टिविस्ट एंड एग्रीकल्चर रिसर्च ऑर्गेनाइजेशंस अक्रॉस द वर्ल्ड आर दस डेवलपिंग मेथड्स ऑफ केमिकल लेस फार्मिंग, ठीक, विच यूजेस नेचुरल इनपुट्स एंड कल्टीवेशन प्रैक्टिसेस सच एज क्रॉप रोटेशन, डाइवर्सिफिकेशन. एक क्रॉप को मैकेनाइज फार्मिंग या मोनोकल्चर प्लांटेशन में लार्ज एरिया में ग्रो करने के बजाय क्या करेंगे, क्रॉप की डाइवर्सिफिकेशन करेंगे. समझेंगे अभी, ठीक. इट कम्स अंडर वाइडर अम्ब्रेला ऑफ रीजेनरेटिव एग्रीकल्चर. क्या, क्रॉप की डाइवर्सिफिकेशन विच फॉल्स अंडर वाइडर अम्ब्रेला ऑफ रीजेनरेटिव एग्रीकल्चर. तो ये आप इसमें देखने वाले हो. नाउ तब से बात हो रही है अबाउट रीजेनरेटिव एग्रीकल्चर. नाउ प्लीज समझने का प्रयास करेंगे व्हाट डू यू मीन बाय रीजेनरेटिव एग्रीकल्चर. बहुत सिंपल है. हैव अ लुक ऑन स्क्रीन. इज अ होलिस्टिक फार्मिंग सिस्टम. कीवर्ड्स पाएंगे किस पे फोकस कर रहा है. Not only on the yield, not only on the productivity,
बट ऑन द सॉयल हेल्थ, लंबे समय तक ये सॉयल पॉपुलेशन को सस्टेन कर पाए, सॉयल हेल्थ, फूड क्वालिटी उस पर, बायोडायवर्सिटी इंप्रूवमेंट, यानी क्या करोगे, मल्टीपल क्रॉपिंग मोनोकल्चर के बजाय, वाटर क्वालिटी मतलब एक्सेसिव इरिगेशन क्या करेगा, ऊपर के न्यूट्रिएंट्स का इनफिल्ट्रेशन, ग्राउंड वाटर में पॉल्यूशन, याद कर रहे हैं आप, रिकॉल हो रहा है, तो वाटर क्वालिटी की मेंटेनेंस, एयर क्वालिटी, क्यों भाई, हाउ एयर क्वालिटी, एक्सेसिव यूज ऑफ केमिकल फर्टिलाइजर्स विल रिलीज ग्रीन हाउस गैसेस, ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन, ऑक्साइड्स ऑफ सल्फर इन द एटमोस्फेयर, सो दे आर मेजर ग्रीन हाउस गैस कॉजिंग ग्लोबल वार्मिंग, सपोर्टिंग ग्रीन हाउस इफेक्ट, है ना, तो एयर क्वालिटी की बात हो रही है, थ्रू मेथड सच एज रिड्यूसिंग द यूज ऑफ केमिकल फर्टिलाइजर्स एंड पेस्टिसाइड्स, रिड्यूसिंग टीलेज, समझेंगे, और इंटीग्रेटिंग लाइव स्टॉक, लाइव स्टॉक की भी ग्रेजिंग कैसे होगी, बात करेंगे, रीजेनरेटिव ग्रेजिंग होगी, बहुत जबरदस्त इमेजेस एनिमेशन में आपको दिखाने वाला हूं, एंड यूजिंग कवर क्रॉप्स, कवर क्रॉप्स क्या होगी, जब ये डिकम्पोज होंगे, डिग्रेड होंगे, सो दे विल एड फर्टिलाइजर, दे विल एड न्यूट्रिएंट्स टू द सॉयल, और क्या होगी, सॉयल पार्टिकल के बीच का पोर स्पेस कम होगा, ऑर्गेनिक मैटर बढ़ेंगी, वाटर होल्डिंग कैपेसिटी बढ़ेगा, वाटर यूज एफिशिएंसी बढ़ेगी, ओ माय गॉड, सी द कॉन्सेप्ट्स बिटवीन द लाइंस, एक एक वर्ड में कॉन्सेप्ट है, अगर हम इस तरह क्रिस्टल क्लियरिटी के साथ पढ़ेंगे तो क्या होगा, तो हमारा कॉन्सेप्ट क्लियरिटी बढ़ेगी, अगेन देखिए आप, बहुत ही प्यारा डेफिनेशन है, रीजेनरेटिव एग्रीकल्चर इज अ होलिस्टिक फार्मिंग सिस्टम That focuses on soil health, food quality, ताकि bio accumulation कम हो, chemicals कम हो, biodiversity improvement, water quality, air quality, through methods such as reducing the use of chemical fertilizers and pesticides, reducing tillage, integrating livestock and using cover crops. कई बार कुछ किसानों को समझ नहीं होती, उनको लगता है, मैंने ऑब्जर्व किया है गेंस्टिक बेल्ट में, कि जितना गहरा खेत की जुताई करेंगे उतनी पैदावार अच्छी होगी, जितना ज्यादा पानी की सिंचाई करेंगे उतनी पैदावार अच्छी होगी, ऐसी उनको गलत फहमी है, और आप समझाओगे तो वो आपकी सुनेंगे नहीं, सो हैव अ लुक व्हाट आर द की पॉइंट्स जो आपको ध्यान रखना है, कीप सॉइल कवर्ड, ओके, then maintain living root year around, key points, then minimize soil disturbance, okay, then integrate livestock, bhai zero budget nature farming mein padma shri awardee subhash palekar ne from maharashtra kya bataya, ek desi gaay ek hectare soil land ki manure ki demand, पेस्टिसाइड की डिमांड पूरी करेगी, सो लाइव स्टॉक इंटीग्रेशन, एंड देन मैक्सिमाइज क्रॉप डाइवर्सिटी, क्योंकि कई बार डिजीज कॉजिंग एजेंट अगर मोनोकल्चर क्रॉप है उस पर उनका इन्वेजन हुआ तो वो पूरी क्रॉप की करते हैं डैमेज, पूरी फर्टिलिटी करते हैं लॉस, तो यहां पे क्या हो रहा है भाई, आप क्रॉप की बायोडायवर्सिटी इंप्रूव कर रहे हो, मैक्सिमाइज क्रॉप डायवर्सिटी, यानी कि मिक्स फार्मिंग, अल्टरनेट फार्मिंग, कुछ ऐसी बातों पे आप फोकस करने का प्रयास कर रहे हो, आइए इन बातों गाइस और समझते हैं, हैव अ लुक ऑन स्क्रीन, एक बेहतरीन इमेज है जो आपको एक आइडिया दे रहे हैं, सी रीजनरेटिव नो टिल, क्या कर रहे हो, कीप सॉयल कवर्ड, मिनिमाइज सॉयल डिस्टर्बेंस, आप देख पा रहे थे, है ना, डाइवर्सिटी आप इंप्रूव कर रहे हो, डिजनेशन कह रहा है खूब डीप टिलेज हो रही है, सॉयल के हेल्थ को बिगाड़ रहा है, मेंटेनिंग लिविंग रूट ईयर अराउंड, इंडिकेट लाइव स्टॉक,
आप देख पा रहे हो कैसे ये चीजें इसको प्रॉपर सपोर्ट कर रही हैं। गाइज अगर आपको कंसेप्ट समझ में आ रहा है तो वीडियो को झमाझम लाइक और शेयर करेंगे। सी मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि ऑन दिस चैनल वेरी सून वी आर वर्किंग ऑन पीपीटीज, आप जानते हो वी आर वर्किंग वेरी हार्ड। सिर्फ हम एट्रैक्टिव थंबनेल और हेडिंग नहीं बनाते, मोर फोकस इज ऑन कंटेंट। तो पूरा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लास्ट 10 ईयर के एनवायरमेंट और ज्योग्राफी का मैं लेकर बहुत जल्दी आने वाला हूं। गिव मी टाइम ऑफ डे और टू वेरी सून फाइन एंड एनजाइटी सीरीज अगेन आई एम गोइंग टू रिज्यूम। तो ट्रिपल धमाका इस सीरीज चैनल पर चलता रहेगा, करंट अफेयर सीरीज चलता रहेगा, एनसाइटी सीरीज चलता रहेगा और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। टाइमिंग आई विल अनाउंस। आप चैनल पे कॉमेडी पोस्ट में आप कल परसों देखिएगा, मंडे तक वी विल अपलोड द प्रॉपर टाइम शेड्यूल। पूरे हम एक वीक की टाइम शेड्यूल अनाउंस कर देंगे और लिंक्स भी क्रिएट करेंगे। ऑल सेशंस विल बी लाइव सो दैट आई कैन इंटरेक्ट मोर एंड मोर विथ यू गाइज। सो रीजनरेटिव लेस CO2, डी मोर CO2 प्रिंसिपल्स पाइए, मिनिमाइज सॉयल डिस्टर्बेंस। भाई जब टीलेज कम होगी, कंजर्वेशन टीलेज होगी तो सॉयल की डिस्टर्बेंस यानी डीप प्लाविंग को रीजनरेटिव एग्रीकल्चर मना करता है जो है। क्लियर। डाइवर्सिफाई क्रॉप्स, अभी देखा हमने, टू रिप्लेनिश न्यूट्रिएंट्स एंड डिसरप्ट पेस्ट एंड डिजीज लाइफ साइकिल। भाई अगर मान लीजिए वीट का पैथोजन है या पैथोजन का होस्ट वीट है, साथ में क्रॉप की अगर डाइवर्सिफिकेशन हुई है तो स्प्रेडिंग कम होगी, डिसरप्शन कम होगा, है ना। और अलग अलग फसलों की सॉयल से न्यूट्रिएंट्स की डिमांड डिफरेंट होगी तो क्या होगा, सॉयल में प्रॉपर न्यूट्रिएंट बैलेंस मेंटेन होगा। रिटेन सॉयल कवर यूजिंग कवर क्रॉप्स, एक तरफ ये वाटर के इवेपोरेशन को कम करेगा, सैलिनाइजेशन थ्रू कैपिलरी एक्शन कम होगी, और जब ये कवर क्रॉप से कवर सॉयल कवर्ड होगा और जब इस पे माइक्रोबियल एक्शन होगा, डिकम्पोज होंगी, दे विल एड न्यूट्रिएंट। याद रहेगा इंटीग्रेट लाइव स्टॉक विच एड्स मैन्यूर टू सॉयल, काउ डंग सर्व एज सोर्स ऑफ कार्बन सिंक। तो ये आप प्रॉपर तरीके से माय फ्रेंड्स इसको समझने का प्रयास कर रहे हो। सो व्हाई अगेन इज न्यूज, हैव लुक इन द केस ऑफ डीजेनरेटिव इट कंपीट्स विद द नेचर, डी की बात हो रही है, री पार्टनर विद नेचर, बहुत अच्छा कंपैरिजन है। डिस्टर्ब सॉयल डी, प्रोटेक्ट सॉयल री, मोनोकल्चर डी, डाइवर्सिफाई क्रॉप री, रिडक्शनिस्ट न्यूट्रिएंट्स वगैरह वाटर वगैरह, होलिस्टिक एक शार्प क्रिस्टल क्लियर कंपैरिजन बिटवीन डीजेनरेटिव एंड रीजेनरेटिव एग्रीकल्चर फॉर यू गाइस। सो फार्मर्स इन मध्य प्रदेश के फार्मर्स की बात हो रही है, दे आर फॉलोइंग रीजेनरेटिव फार्मिंग मेथड, और उन्होंने क्या पाया कि वाटर की कंजर्वेशन हुई, एनर्जी कंजर्व हुआ, लेस एनर्जी इज रिक्वायर्ड फॉर इरिगेशन, सिंचाई में ऊर्जा का संचय हुआ, वाटर का इस्तेमाल कम हुआ, वाटर यूज एफिशिएंसी बढ़ी, ऐसा उन्होंने पाया। द इंपॉर्टेंस ऑफ रीजनरेटिव वाज एम्फसाइज्ड इन द आईपीसीसी, सोचिए आप ध्यान सुनिएगा, इंटर गवर्नमेंटल पैनल ऑन क्लाइमेट चेंज। तो बात वर्ल्ड लेवल पर जा रही है, रिपोर्ट ऑन क्लाइमेट चेंज एंड लैंड, जब ऐसी कोई रिपोर्ट आती है तो वो टॉपिक आपके मेन एग्जाम के लिए, प्रीलिम्स के लिए, इट बिकम्स वेरी इंपॉर्टेंट। सो क्लाइमेट चेंज एंड लैंड रिपोर्ट ऑफ आईपीसीसी, इट इज अ सस्टेनेबल लैंड मैनेजमेंट प्रैक्टिस That can be effective in building the resilience of agro ecosystem.
दैट मीन्स रिकवरी ऑफ इकोसिस्टम, एग्रो इकोसिस्टम फ्रॉम द हार्श इफेक्ट, कुप्रभावों से वो एग्रो इकोसिस्टम खुद को फास्टर रेट से, क्विक रेट से रिकवर कर लेगा माय डियर फ्रेंड्स। तो ये बात आपको क्लियरिटी के साथ समझने की जरूरत है। व्हाट इज द नीड ऑफ सी, नीड ऑफ रीजेनरेटिव एग्रीकल्चर। अब इतना मैं बैकग्राउंड आपको दे चुका हूं कि अगर मैं आपको न भी बताऊं कि व्हाट इज द नीड, यू कैन समराइज द पॉइंट्स, है ना, क्योंकि हमने डी से कंपैरिजन किया है। सो यू कैन समराइज द पॉइंट ऑफ रीजेनरेटिव। द करंट इंटेंसिव एग्रीकल्चर सिस्टम हैज लेड टू सॉइल डिग्रेडेशन इस कदर एंड कॉन्स्टेंट लॉसेस, देर मे नॉट बी एनफ सॉइल टू फीड द वर्ल्ड इन नेक्स्ट 50 years। ओ माई गॉड, अकॉर्डिंग टू इंटरनेशनल साइंटिस्ट, अंतरराष्ट्रीय वैज्ञानिकों का मानना है कि जिस कदर हम इंटेंसिव एग्रीकल्चर से सॉइल का डिग्रेडेशन कर रहे हैं, सॉइल को नुकसान पहुंचा रहे हैं, आने वाले 50 वर्षों के बाद आपके पास इतने अनाज नहीं होंगे। कहां, कल वाली क्लास में L3 में आपने मिलेट्स के बारे में पढ़ा, मोटे अनाजों के बारे में, ज्वार, बाजरा, सावा, कोदो, कुटकी, याद आ रहा है, इसकी बातें करी है ना। तो कहां आप इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट UN के द्वारा 2023 को मना रहे हो, जो इंडिया ऑलरेडी 2018 में मना चुका है, तो कहां इसकी बातें हो रही है। और एक तरफ ये रिपोर्ट आ रहा है कि नेक्स्ट 50 इयर्स हमारे पास इतना सोयल नहीं होगा टू फीड द वर्ल्ड, है ना गाइस। आइए इन बातों को और समझते हैं, हैव अ लुक। सो इंपॉर्टेंट की पॉइंट्स, सो दैट यू कैन अंडरस्टैंड व्हाट डज रीजेनरेटिव एग्रीकल्चर वर्क। पहला, रिड्यूस डिक्रीज लोअर्स ग्रीन हाउस गैस एमिशन। दूसरा, रिवर्स क्लाइमेट चेंज। क्लाइमेट चेंज हर स्फीयर में, ग्लेशियर मेल्टिंग देख रहे हो आप, एवलेंज, लैंडस्लाइड, वाटर का स्ट्रेस, हीट वेव्स, कोल्ड वेव्स, ये सब प्रभाव दिखा रहा है। तीसरा, इंप्रूव सॉइल एंड क्रिएट ड्राउट रेजिस्टेंट सॉइल, रीस्टोर ग्रास लैंड, इंप्रूव न्यूट्रिशन, इंप्रूव यील्ड। हैव अ लुक ऑन स्क्रीन, वेरी ऑसम कंटेंट विद द ब्यूटिफुल इमेज, आपके चीज दिमाग में चीजें बैठ जाएंगी। जितना लैंड अंडर कल्टीवेशन बढ़ेगा उतना ग्रीन कार्बन सिंक, उतना ग्रीन कार्बन इंक्रीज होगा, उतना बिगर कार्बन सिंक, उतना बिगर कार्बन सिंक आपके लिए अवेलेबल होगा। ओके गाइस, चलिए हैव अ लुक ऑन स्क्रीन, ध्यान से देखेंगे आप। सो सॉइल की फर्टिलिटी की बात करें और बायोडायवर्सिटी की बात करें, दे आर डिक्रीजिंग। सो बोथ फर्टिलिटी एंड बायोडायवर्सिटी, इट ऑल्सो इंप्रूव्स रीजेनरेटिव एग्रीकल्चर, इंप्रूव्स सॉइल हेल्थ। कैसे, थ्रू प्रैक्टिसेस दैट इंक्रीज सॉइल ऑर्गेनिक मैटर, बायोटा एंड बायोडायवर्सिटी। इट ऑल्सो एम्स एट एनहेंसिंग वाटर होल्डिंग कैपेसिटी एंड कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन। सारी बात मैं आपको समझा चुका हूं, है ना। ये पूरी PPT गाइस आपके लिए टेलीग्राम चैनल में अवेलेबल होंगी। आप वेबसाइट पर जाओगे, ऊपर टॉप पे टेलीग्राम का लिंक है, क्लिक करोगे, ज्वाइन करोगे, PPT आपको मिल जाएंगी PDF के फॉर्म में। इट फैसिलिटेट्स सॉइल एग्रीगेशन, भाई सॉइल पार्टिकल्स को ऑर्गेनिक मैटर होल्ड करेगा, बाइंड करेगा, वाटर इन्फिल्ट्रेशन, रिटेंशन एंड न्यूट्रिएंट साइक्लिंग। इट ऑल्सो रिड्यूसेस सॉइल इरोजन, कवर क्रॉप्स, इंक्रीज ग्रासलैंड, रूट्स बाइंड करेंगे सॉइल पार्टिकल्स को, प्रोवाइड्स हैबिटेट एंड फूड फॉर डाइवर्स स्पीसीज, सॉइल फ्लोरा के लिए, फौना के लिए, लाइफ स्टॉक की इंटीग्रेशन हो रही है, एंड इज बियॉन्ड सस्टेनेबिलिटी। सो इट इज हाउ एंड वाई इट इज हाईली रिकमेंडेबल। आप इस बात को एक ग्राफ देखिए, आप कन्वेंशनल ग्रेजिंग में लाइफ स्टॉक हर जगह घास खा रहे हैं, क्या होगी, सॉइल एक्सपोज होगा, सॉइल इरोजन होगा, सॉइल के वाटर का एटमोस्फेयर में रिलीज होगा, सॉइल मॉइस्चर इंबैलेंस होगा,
सॉयल अब ग्रासलैंड को भी सस्टेन नहीं कर पाएगा। इन रीजनरेटिव सीड साइकिल सो रिमेनिंग आर लेफ्ट, क्या हो रहा है, मौका मिल जा रहा है रिमेनिंग एरिया को टू रिग्रो, टू रिस्टोर, टू गेट रेजिलियंस फॉर रीजनरेशन। सो रीजनरेटिव ग्रेजिंग इज इंपॉर्टेंट कॉम्पोनेंट। What are the advantages of regenerative agriculture? समझा चुका हूं, बस keywords टिक कर दूंगा ताकि आप जल्दी से keywords को देख पाए। Improve soil health, हमने समझ लिया है how it improves soil health, हमने इसे clear कर लिया है। According to FAO, healthy soil helps in better water storage, transmission, filtering and reduces agriculture runoff. सब कुछ आपस में लिंक है। बिल्ड हेल्दी ऑर्गेनिक सॉइल, इंप्रूव्स सॉइल हेल्थ एंड स्ट्रक्चर, रिड्यूसेस इरोजन, इंक्रीजेस प्रोडक्शन। फार्म की प्रोडक्टिविटी बढ़ जा रही है, रिड्यूस एक्सपोजर टू केमिकल्स, रिड्यूसेस कॉस्ट, इंप्रूव्स क्वालिटी ऑफ लाइफ। कितने पॉइंट्स आपको मिल जा रहे हैं देख पा रहे हो आप। Protects local environment, reduce use of chemicals, improve biodiversity, reduces pollution. Benefits consumers, improve quality of food, diversity of diet, increase nutrition. Reverse climate change, improves carbon sequestration, flood drought reduction, reduces on farm fuel uses. ये आप इन बातों को proper देख पा रहे हो। वाटर कंजर्वेशन एक इंपॉर्टेंट इसका एस्पेक्ट है ना। जितनी वाटर को कंजर्व करेंगे, हेल्दी सॉइल हेल्प्स इन इंप्रूविंग वाटर यूज एफिशिएंसी बाय बेटर वाटर स्टोरेज, बेटर ट्रांसमिशन, फिल्टरिंग और रिड्यूसेस एग्रीकल्चर रन ऑफ। वन परसेंट एक डाटा है, इंक्रीज इन सॉइल ऑर्गेनिक मैटर 0.4 हेक्टर इंक्रीजेस वाटर स्टोरेज पोटेंशियल By more than 75,000 liters. Oh my God! देख रहा हूँ, see the fact. ये data आपको अच्छे से समझा देगा। तो कैसे organic matter का use करना? One percent increase in organic matter per only 0.4 hectare land. वो 75,000 liters water को store को बढ़ा रहा है। वाटर स्टोरेज पोटेंशियल को इंक्रीज कर दे रहा है। हाउ इफेक्टिव इट इज, एनर्जी कंजर्वेशन कैसे भाई, इरिगेशन पंप्स वगैरह की अब एनर्जी रिक्वायरमेंट कम हो जा रही है। व्हाट आर द एफर्ट्स टू प्रमोट रीजनरेटिव एग्रीकल्चर, भाई नेशनल प्रोजेक्ट ऑन ऑर्गेनिक फार्मिंग है ना, कंट्रीज लॉन्गेस्ट एक्सपेरिमेंट ऑन प्रैक्टिसिंग ऑन गोइंग सिंस 2004 और ICR का और इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ फार्मिंग सिस्टम रिसर्च मेरठ दोनों ने मिलकर इस पर काफी काम किया है। नेशनल प्रोजेक्ट ऑन ऑर्गेनिक फार्मिंग, बहुत ध्यान सुनेंगे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू गाइज। सो ऑर्गेनिक फार्मिंग, फार्मिंग विथ नेचर, रिड्यूस्ड use of chemicals, insecticides, pesticides. So, biodiversity पे focus, soil पे focus, water capacity पे focus, livestock पे focus, ये आपको चारों components clearly screen पे visible है। Systematic rise in intensification, seeds are spaced at wider distance, क्यों, ताकि आपस में कंपटीशन स्पेस के लिए, लाइट के लिए, न्यूट्रिएंट्स के लिए कम हो, इन ऑर्डर टू रिड्यूस कंपटीशन। एंड ऑर्गेनिक मैन्योर इज अप्लाइड टू इंप्रूव यील्ड, तो क्लोज क्लोज अगर बीज बो देंगे तो उससे पैदावार अच्छी नहीं होगी। जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग, बताया था मैंने आपको इसके चार मेन कॉम्पोनेंट है, बीज मृदा यानी बीज का ट्रीटमेंट, ध्यान सुनेगा, ये अलग से टॉपिक में आपको कराऊंगा डिटेल में, इस टॉपिक को मैं डिटेल्स में कराऊंगा अलग से। बीजामृता, ट्रीटमेंट ऑफ सीड विथ काउ डंग एंड काउ यूरिन,
क्योंकि ये फंगिसाइड की तरह बैक्टेरियासाइड की तरह बिहेव करती है। जीवामृता लोकल काउ डंग और यूरिन का अप्लाई, वो इनोकुलेशन की तरह बिहेव करेंगी। मल्चिंग सोयल को कवर करना क्रॉप से। वापासा सिंचाई दोपहर में करेंगे, कम करेंगे और सोयल में प्रॉपर वाटर और एरेशन इज मेंटेन। वापासा ये चार इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है जीरो बजट नेचर फार्मिंग के। बीजामृता जीवामृता, बीज की ट्रीटमेंट संस्कृत का वर्ड है, जीव इनोकुलेशन बैक्टीरियल फंगल एक्शन ताकि डिग्रेडेशन बढ़ जाए। मल्चिंग सोयल को कवर करना क्रॉप रेसिड्यू से। वापासा प्रॉपर सोयल एरेशन ताकि बैक्टीरिया फंजाई माइक्रोब्स सोयल में ग्रो कर पाए। ऐसा ना हो कि पानी का जमाव हो गया, वाटर लॉगिंग हो गई और इनकी डेथ होगी, ऐसा ना हो। हाँ सुनेंगे गाइस, सीरीज इज गोइंग टू बी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, अ वेरी हार्ड वर्क। होता क्या है कि जब अच्छी चीज आपको मुफ्त में मिले तो हम में से बहुत से कम लोग होते हैं जो उसके महत्व को समझ पाए। मगर आप तो समझदार हो, है कि नहीं? समझदार हो तो क्या करोगे, मंडे टू सैटरडे 8 PM सेशन को लाइव अटेंड करोगे और सेशन को अपने दोस्तों के साथ अपने ग्रुप्स में शेयर करते रहोगे ताकि हमारी टीम को भी अच्छा लगे, मुझे भी अच्छा लगे, भाई मैं फ्री में जो अच्छी क्लासेस दे रहा हूं तो बच्चों ने उसकी कदर की और बच्चों का उसका फायदा हो रहा है। इट इज वेरी इंपॉर्टेंट। सुभाष पालेकर की बात मैं आपसे कर रहा था, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट गाइस, सहमत हो मेरी बात से ना? नेचुरल फार्मिंग एम्फेसाइजेस ऑन प्रिपेयरिंग एंड यूजिंग इनपुट्स मेड फ्रॉम क्रॉप रेसिड्यू। मल्चिंग में काउ डंग, काउ यूरिन, बीजामृता में, जीवामृता में, फ्रूट्स अमंग द अदर थिंग्स। यहीं पे उन्होंने बताया था कि एक देसी गाय एक हेक्टेयर लैंड की डिमांड को पूरी कर सकता है। क्लियर? सो समाज प्रगति सहयोग ग्रास रूट ऑर्गेनाइजेशन दैट प्रमोट्स नेचुरल मेथड्स टू कंट्रोल एग्रीकल्चर पेस्ट सच एज कंपोस्टिंग एंड रिसाइकलिंग ऑफ क्रॉप रेसिड्यूज, यूज ऑफ फार्म यार्ड मैन्योर, कैटल यूरिन, उसी का इंप्रूव वर्जन मैंने आपसे बता दिया था जीरो बजट नेचर फार्मिंग का। एमपी के कुछ जिलों में, महाराष्ट्र के कुछ जिलों में इन्होंने काफी अच्छा कार्य किया हुआ है। हाई एनफ इल्ड फार्म इल्ड मैन्योर एप्लीकेशन, डबल क्रॉपिंग फील्ड सॉइल। गाइस आइए अब इसी का थोड़ा एक नेक्स्ट पार्ट पे जाते हैं। खेती हो गई, फसल कट गया, अब जो क्रॉप रेसिड्यू बचा, जो पराली बचा, जो स्टबल बचा, तो उसके लिए क्या हमारे पास इंफॉर्मेशन है? हैव अ लुक। एग्रीकल्चरल फायर्स बिगिंस अराउंड लेट सितंबर एंड पीक अराउंड लास्ट वीक ऑफ अक्टूबर। कब? आफ्टर पैडी क्रॉप्स हैव बीन हार्वेस्टेड, धान की फसल कट चुकी है। These fires causes pollution in and around Delhi region as particulate matter floats into the city. हम दिल्ली की बात क्यों कर रहे हैं? क्योंकि हम दिल्ली वासियों ने already अपने air को PM 2.5, PM 10, SOx, NOx से heavily pollute किया हुआ है। अब थोड़ा सा भी अगर कहीं से input आ जाए तो बिल्कुल हम हाय तौबा मचाते हैं, क्योंकि हम खुद जिम्मेदार हैं। मैं भी दिल्ली में रहता हूं, मैं भी जिम्मेदार हूं, मैं खुद को परे नहीं मानता। ठीक, दिस फायर्स कॉजेस पोल्यूशन एज अ रिपोर्ट, स्टबल बर्निंग इन पंजाब हरियाणा एंड यूपी कंट्रीब्यूट्स, पंजाब का 70 to 78% टू द पार्टिकुलेट मैटर एमिशन इन दिल्ली ड्यूरिंग विंटर्स, 70 to 78% पंजाब हरियाणा और यूपी को पार्टिकुलेट मैटर के संबंध में जिम्मेदार माना गया। ओके फाइन, व्हाट इज स्टबल बर्निंग? हिंदी में पराली का जलना बोलते हो आप। स्टबल बर्निंग इज अ मेथड ऑफ रिमूविंग
पैडी क्रॉप रेसिड्यूज फ्रॉम द फील्ड टू सो वीट फ्रॉम द लास्ट वीक ऑफ सितंबर टू नवंबर। भाई धान की फसल कट चुकी है, गेहूं रबी क्रॉप की बुआई करने की तैयारी हो चुकी है ना। साउथ वेस्ट मानसून विड्रॉ कर रहा है, लौट रहा है, क्योंकि अगर मानसून होता, रेनफॉल होती तो सारे पोल्ट्रीज ग्राउंड पे गिर जाते तो हम इतना शोर शराबा नहीं मचाते, है ना। सो कोइंसाइडिंग विद द विड्रॉल ऑफ साउथ वेस्ट मानसून, स्टबल बर्निंग इज अ प्रोसेस ऑफ सेटिंग ऑन फायर द स्ट्रॉ स्टबल लेफ्ट आफ्टर द हार्वेस्टिंग ऑफ ग्रेन्स लाइक पैडी वीट एंड सो ऑन। फसल काट चुके हम, अब जो उसका रेसिड्यू बचा है उस रेसिड्यू को जला रहे हैं, जो लेफ्ट आफ्टर हार्वेस्ट क्रॉप रेसिड्यू है। ये देखिए आप एक डाटा देखिए, 1 ton ऑफ स्टबल बर्निंग, 1 ton स्टबल जले तो 2 kg ऑफ सल्फर ऑक्साइड, 3 kg ऑफ पार्टिकुलेट मैटर, 60 kg ऑफ कार्बन मोनोऑक्साइड, 1460 kg ऑफ CO2 एंड 199 kg ऑफ ऐश, 1 ton ऑफ स्टबल। गंभीर समस्या है, क्लियरिटी हो जाएगी आपकी, ठीक। इस तरह पराली जलाने से क्या इसका इंपैक्ट आ रहा है, इंपैक्ट इज सो इनॉर्मस। आइए जरा और समझते हैं। इट इज यूजली रिक्वायर्ड इन एरियाज दैट यूज कंबाइंड हार्वेस्टिंग मेथड व्हिच लीव्स क्रॉप रेसिड्यू बिहाइंड। क्रॉप रेसिड्यूज बच गई, हार्वेस्टर से खेती करा है, नॉर्थ वेस्ट इंडिया, पंजाब, हरियाणा, यूपी, इन क्षेत्रों में इस तरह की खेती काफी प्रैक्टिस्ड है। व्हाट आर द कॉजेस, ये देखिए आप कंपेयर करेंगे, विंटर क्रॉप रबी क्रॉप की बुआई करनी है जल्दी से, कॉस्ट ऑफ कलेक्टिंग स्टबल इज हाई, तो किसान उसे वही सॉइल में जला दे रहा है। ध्यान सुनेगा, उसे बिल्कुल आइडिया नहीं है कि व्हेन स्टबल इज बर्न, क्रॉप रेसिड्यू इज बर्न, हाई टेम्परेचर हीट विल कॉज डेथ ऑफ सॉइल फ्लोरा फौना माइक्रोब्स बैक्टीरिया। हीटिंग सॉइल के मॉइस्चर की इवापोरेशन कराएगा, न्यूट्रिएंट इंबैलेंस कॉज करेगा, वो खुद अपने खेत के नुकसान कर रहा है। इतनी अवेयरनेस, इतनी समझ किसानों को नहीं है, अब होने लगी है, ठीक। कुछ की अवेयरनेस की कमी, कुछ की हाई कॉस्ट ऑफ कलेक्शन स्ट्रबल की मजबूरी, इक्विपमेंट लाइक रोटावेटर एंड हेपिसीडर्स आर एक्सपेंसिव और सब्सिडाइज करने की जरूरत है, लेस नंबर ऑफ बायोमास पावर प्लांट इन इंडिया। तो हमें सोचिए, अगर उसे वेस्ट से मनी, वेस्ट से इकोनॉमी बूस्ट की बात हो तो जाहिर सी बात है वो इस चीज को और समझने का प्रयास करेगा, है ना। व्हाट आर द कॉजेस की बात हो रही थी। अब ये वापस चर्चा में क्यों है, क्या हमारी जो राज्य सरकारें हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट है, उनका जो एक्शन है, उनकी जो मेजर्स हैं, हमारे जो अवेयरनेस है, एनजीओस का वर्क है, इसने इसके प्रभाव को बढ़ाया है या घटाया है। व्हाई अगेन इन न्यूज, अकॉर्डिंग टू कमीशन फॉर एयर क्वालिटी मैनेजमेंट CAQM, फायर काउंट फ्रॉम स्टबल बर्निंग इन दिल्ली एंड NCR हैज रिड्यूस्ड बाय 31.5% इन 2022 एज कंपेयर टू 2021। यहां से यूपीएससी प्रीलिम्स पे स्टेटमेंट पिक करेगी। स्टबल बर्निंग इज अगेन इन न्यूज, विच ऑफ द फॉलोइंग इज करेक्ट। ए, एज कंपेयर टू प्रीवियस ईयर स्टबल बर्निंग इंसिडेंट आर इंक्रीज बाई मोर देन 30%, डिक्रीज बाई मोर देन 30%, है ना। एक में इंक्रीज किया, एक में डिक्रीज कर दिया। इट रिलीजेस कार्बन मोनोऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड एंड एसिस पार्टिकुलेट मैटर, दे आर कॉजिंग मोर प्रॉब्लम ड्यूरिंग विंटर्स एज एयर इज calm, air is cool, air is denser, air is heavier, and it is settled
क्लोज टू द ग्राउंड, है ना, एज कंपेयर टू 21 स्लो बर्निंग डिक्रीजेस इन पंजाब हरियाणा एंड यूपी बाई 30%, थैंक्स टू यू। पंजाब में 30, हरियाणा में 47, यूपी में 21.43%। द फायर काउंट्स आर बेस्ड ऑन इंफॉर्मेशन फ्रॉम नासा, ये नासा की सैटेलाइट रिपोर्ट है कि भाई यूपी में लगभग 21%, हरियाणा ने 47%, पंजाब ने 30% स्टबल बर्निंग इंसिडेंट को लास्ट ईयर की तुलना में कम किया है। व्हाट कॉजेस द रिडक्शन इन स्टबल बर्निंग, स्टेट गवर्नमेंट वेंट फॉर बोथ इन सीटू एंड एक्स सीटू मैनेजमेंट। इन सीटू मींस वहीं पे जाके स्टबल बर्निंग का मैनेज करना इज इन सीटू, और कहीं और करना इज एक्स सीटू, है ना। इन सीटू ट्रीटमेंट ऑफ स्टबल, फॉर एग्जांपल क्रॉप रेसिड्यू मैनेजमेंट, वहीं पे जीरो टिलर्स मशीन्स, यूज ऑफ बायो डिकम्पोजर्स, जो पूसा IARI ने बायो डिकम्पोजर सॉल्यूशन बनाया था उसकी बात हो रही है, तो वहीं पे इन सीटू उसी जगह पे जाके उसकी स्टबल बर्निंग की प्रॉब्लम को रोकने के लिए क्रॉप रेसिड्यू मैनेजमेंट बाय जीरो टिलर मशीन एंड यूज ऑफ बायो डिकम्पोजर्स, किसकी बात हो रही है, ऑन साइट इन सीटू। एक्स सीटू में यूज ऑफ राइस स्ट्रॉ, जानवरों का चारा, कैटल फॉडर, 10 मिलियन टन्स ऑफ स्ट्रॉ हैड बीन मैनेज्ड थ्रू इन सीटू मैनेजमेंट विच इज अबाउट 25% मोर देन लास्ट ईयर इन पंजाब। सिमिलरली 1.8 मिलियन ऑफ स्ट्रॉ कैसे मैनेज किया, विच इज मोर देन 33%, है ना। तो एक्स सीटू मेथड से हमने इनको मैनेज करने का प्रयास किया है। पंजाब हैड चॉक्ड आउट एक्शन प्लान फॉर 3 years विच हैज बीन शेयर्ड विद सेंट्रल गवर्नमेंट। पंजाब ने बताया भाई हम कैसे कैसे आने वाले समय में 3 वर्षों में इसके प्रभाव को काफी कम कर देंगे। इफेक्ट क्या है, पोल्यूशन, अभी देखा आपने, लार्ज अमाउंट ऑफ हार्मफुल गैसेस, मीथेन, कार्बन मोनोऑक्साइड, वोलेटाइल ऑर्गेनिक कार्बन, कैंसर कॉजिंग पॉलीसाइक्लिक एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स PACs को ये एटमॉस्फेयर में रिलीज कर रहा है ना। सो पोल्यूशन का इंपैक्ट, दिस पॉल्यूशन डिस्पर्स इन सराउंडिंग्स, और इनकी फिजिकल केमिकल ट्रांसफॉर्मेशंस हो रही हैं, और ये थिक ब्लैंकेट ऑफ स्मॉग बना दे रही हैं। लंग्स डिसऑर्डर, एस्थमा, एम्फिजमा, इस तरह की प्रॉब्लम दे आर कॉजिंग। सोयल की फर्टिलिटी, बर्निंग हस्क ऑन द ग्राउंड डिस्ट्रॉय द न्यूट्रिएंट्स इन द सोयल मेकिंग इट लेस फर्टाइल। अभी मैंने बताया जब जलाओगे तो सोयल की न्यूट्रिएंट डिस्ट्रॉय होंगी, वाटर का लॉस होगा, माइक्रो ऑर्गेनिज्म्स बढ़ेंगे, सोयल की प्रॉपर रिसाइकलिंग नहीं होगी, क्यों, हीट पेनिट्रेशन हो रही है, लॉस ऑफ मॉइस्चर एंड डेथ ऑफ यूजफुल माइक्रोब्स। क्या करें, अल्टरनेटिव यूज करें, कैसे, टर्बो हैप्पी सीडर्स विच कैन अपरूट द स्टबल एंड ऑल्सो सो सीड्स इन द एरिया क्लियर। मल्चिंग कर सकते हैं आप, जैसे कि जीरो बजट में सुभाष पालकर साहब ने बताया कि क्रॉप रेसिड्यू सॉइल पे फैला दीजिए, आप सॉइल की मल्चिंग कर दीजिए। और क्या कर सकते हैं हम, स्टेट गवर्नमेंट ऑफ पंजाब NCR एंड गवर्नमेंट ऑफ दिल्ली, इन्होंने क्या किया, इन्होंने कई सारे प्लान्स कंबाइन बनाए टू टेकल द प्रॉब्लम ऑफ एयर पोल्यूशन। तो ये आपको मल्चिंग की बात, रूट को मेंटेन करने की बात, मिनिमाइज सॉइल डिस्टर्बेंस की बात, लाइव स्टॉक की बात और डाइवर्सिफाई क्रॉप्स की बात हमने अभी रीजनरेटिव एग्रीकल्चर में गाइस ध्यान से समझा। फाइन, अभी जरा कुछ इंपैक्ट्स देखें। तो एयर क्वालिटी रिवाइज किया हमने, मीथेन की एमिशन रिवाइज किया हमने, ऑर्गेनिक कंटेंट हमने रिवाइज किया, गवर्नमेंट के स्टेप्स हमने देखा, हार्वेस्टर मशीन्स, है ना, प्रमोशन ऑफ एग्रीकल्चर मैकेनाइजेशन फॉर द
इन सिटू मैनेजमेंट ऑफ रेसिड्यू इन पंजाब हरियाणा यूपी एंड दिल्ली। फिर क्या देखा हमने, भाई फाइनेंशियल असिस्टेंस देने की बात इन सिटू क्रॉप रेसिड्यू मैनेजमेंट में ग्लोबल पोजीशन सिस्टम का यूज करना, हैपी सीडर्स का यूज करना, हर एस्पेक्ट को आप कवर कर सकते हो आप। गाइस, वी हैव डिस्कस्ड दिस टू इंपॉर्टेंट टॉपिक्स इन द ग्रेट डिटेल सो दैट इट विल बिकम योर ओएसएस वन स्टॉप सॉल्यूशन। आइए अब जरा क्वेश्चंस करते हैं, एमसीक्यूज करते हैं। हैव लुक ऑन स्क्रीन, क्वेश्चन देखिए, मैं सैड हो जा रहा हूं। विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट अ फीचर और इफेक्ट ऑफ रीजेनरेटिव एग्रीकल्चर, ध्यान से पढ़िएगा। देख पाए आपको सॉयल हेल्थ की बात, बायोडायवर्सिटी इंप्रूवमेंट की बात, लाइव स्टॉक इंटीग्रेशन की बात, रिड्यूस टिलेज की बात, हाई यूज ऑफ केमिकल फर्टिलाइजर्स, नो यूज ऑफ पेस्टिसाइड। गाइस क्या होगा आंसर, प्लीज राइट योर आंसर। सो आंसर विल बी, क्योंकि नो यूज की बात नहीं कर रहा है, रिड्यूस की बात कर रहा है, हाई यूज नहीं, लो यूज। सो फाइव एंड सिक्स इज नॉट फीचर ऑफ रीजेनरेटिव एग्रीकल्चर। ठीक, सॉल्यूशन इज सी। ऑलवेज माय डियर फ्रेंड्स गिव योर आंसर इन द कमेंट सेगमेंट, गलत हो जाए कोई चिंता की बात नहीं है। कम ऑन द नेक्स्ट क्वेश्चन, Which of the following is a principles of regenerative agriculture? इसके principles क्या क्या है, पूरी revision है question के through। Have a look। Question करेंगे, पूरी revision होगी। आपको सेलेक्ट करना है करेक्ट कोड, सेलेक्ट द करेक्ट कोड। सो आंसर विल बी सी 1, 2, 3 एंड 4। क्लियर है, चारों सही हैं, अभी पढ़ा आपने। चलिए, व्हाट डज रीजनरेटिव कल्चर वर्क, क्या कर रहा है, मैंने आपको एक इमेज दिखाया था, ट्राई टू विदड्रॉ पॉइंट्स फ्रॉम देयर। So my dear friends, answer is, hurry up, fast. Answer is none. क्यों? क्योंकि incorrect code आपसे पूछा है। तो reduce greenhouse gas emission, yes. Reverse climate change, yes. Improve soil and create drought resistant soil, yes. Restore grassland, yes. Improve nutrition, yes. Improve yield, yes. तो सारे करेक्ट है, none is incorrect.
So solution is B. Guys, hope you are enjoying the session. See, सिर्फ thumbnail, title और ऊपर पढ़ने से, चाहे वो स्टेट पीसीएस हो, चाहे यूपी हो, चाहे बिहार हो, चाहे झारखंड हो, चाहे यूपीएससी हो, चाहे सीएससी की बात हो, चाहे आईआरएमएस की बात हो, चाहे फॉरेस्ट सर्विसेज की प्रिपरेशन कर रहे हो आप, क्वेश्चंस आपके सॉल्व नहीं होंगे. माय फ्रेंड्स, फॉर दिस ग्रेट डिटेल इज रिक्वायर्ड बेसिक्स कोर अप्लाइड करेंट विच आई एम डूइंग फॉर यू गाइस. है ना, क्या करना है आपको, आपको सेशन को कंटिन्यू करना है. फॉर एनी असिस्टेंस आपके लिए लिंक्स हैं, आप हमसे जुड़ सकते हो. टेलीग्राम चैनल डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप ज्वाइन कर लोगे, लिंक्स आपको मिल जाएंगी. और आपका बहुत बहुत धन्यवाद. ठीक, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट सेशन में. लिंक्स विल बी क्रिएटेड ऑन द चैनल. गॉड ब्लेस यू ऑल. जय हिंद, जय भारत, शुभ रात्रि.